So hello all the star technophiles, this is Ojasvi Jain and in this video we will going to discuss one of the very important topic for those who really want to pursue a masters, whether they want to go for the M.Tech program or MS program. If they are very confused in that, then this video for you, all of you. In this video we will mostly discuss about the MS program, like why we should consider the MS program, because I personally feel that the people are kind of inclined towards the M.Tech program. It might possibility that they don't know the brighter side of the MS program. They only know the M.Tech program. They only know the placement, and they actually don't know why we should consider MS program as a career. So in this video with Bhumendra, I'm going to discuss each and every point about the MS. First, let me introduce Bhumendra in my channel. So, Bhumendra currently pursuing MS from IIIT Hyderabad, one of the best institute or well known as for a research. So, with Bhumendra, I'm going to discuss why he has considered MS program in IIIT Hyderabad. What kind of mindset he has regarding a research. Definitely he is right now in a IIIT Hyderabad, so he had already cleared PGEE exam. So we will also going to discuss about the PGEE exam as well, how he has cleared that, and the most important one or most important phase, I can say that is nothing but the interview phase. So I'm going to discuss about that as well with Bhupendra. So welcome in my channel, Bhupen. So, do you want to add something about your introduction? No, that's fine and good. So let's start with our first question. Like, why should anyone consider MS program rather than the M.Tech? So it's a personal choice, first of all. So if your whole goal of the masters is to get placements, then MS won't be the right choice. Okay? You are looking to either upgrade in terms of salary if you are working, or either you, like, the whole point is I want to get a higher package or whatever, and you want to be in SD kind of roles only. Okay? So then M.Tech is a better choice. But if you are into research, and even if you are not into research, you might not know how research works, but you should have some feel, like you should like theory, or either you should be more inclined, like you will get fascinated by ideas and concepts. That is how I feel. Ki whenever someone introduces you to a novel concept, you'll be like, oh, kya baat hai, to maza hi aa gaya sunke. So agar you kind of feel like that, or jo I've talked to my friends about this question, so they were also like, ki ek, matlab you'll feel ki haan, humko research sabke dimag mein tha. So everybody was like, research is something जो बहुत higher standards का है और ऐसा चीजें बदल देता है, वो है वो, but हर अब इतने सारे लोग कर रहे हैं, तो हर कोई थोड़ी ना बिल्कुल revolutionary research कर रहा है ये वो, ठीक है? तो मतलब it's not easy, but ऐसा नहीं है कि हर रिसर्च इतना ही होगा किसी दे वो easy equals to MC square वाली रिसर्च हो रही हर जगह, ठीक है? रिसर्च इज अ प्रोसेस. तुम अगर एक दो साल की प्रॉब्लम स्टेटमेंट को दे रहे हो, एक ही प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, इफ यू गिव दिस मच टाइम यू विल इवेंचुअली कम अप टू अ सॉल्यूशन, ठीक है? बट उसमें वो है कि क्या तुम्हारा इतना परसिवरेंस है कि तुम एक प्रॉब्लम पे इतना लॉन्ग टर्म स्टिक कर सकते हो, या क्या तुम ऐसा प्रॉब्लम स्टेटमेंट ढूंढ पाओगे. मतलब दिस इज अ काइंड ऑफ नेचर यू शुड हैव. हमको पढ़ना है, हमको पढ़ना बहुत है, बेसिकली यू हैव टू लर्न अ लॉट. तो तुमको पेपर्स पढ़ना है, रीडिंग की हैबिट होना चाहिए. नहीं है तो एटलीस्ट तुम्हारा ऐसा होना चाहिए कि आई डेवलप इट, ठीक है? और फिर एट द एंड अगर तुम रिसर्च उसमें जाना चाहते हो डोमेन में कॉर्पोरेट में, तो आइदर यू गो फॉर PhD या तो फिर तुम वहां से रिसर्च रोल्स उठाओगे कहीं ना कहीं वैसा करके. तो दिस काइंड ऑफ ऑप्शंस, इफ दिस इज द गोल, देन यू शुड कंसीडर MS. राइट, well means learning attitude should be there for the MS. Learning attitude should be there, or हाँ, that is the whole point कि you have to learn a lot. अगर तुम्हारा वैसा नहीं है, you are earlier not exposed to research, तो थोड़ा open mindset चाहिए कि हाँ ये भी पढ़ना है, वो भी पढ़ना है, ये देखना है, कहीं ना कहीं कौन सा idea कहाँ fit हो जाएगा you never know. तो try to grab सब जगह से ऐसा.
So I really want to know what kind of perceptions regarding a research you have before joining Triple IIT Hyderabad, and now after taking admission, what kind of perception you have right now regarding a research? हाँ ठीक है, पहले रिसर्च के बारे में कुछ भी नहीं पता था. सो इट वाज समथिंग लाइक कि एक कुछ आड़ लोग होते हैं एकदम साइंटिस्ट प्रो लेवल, दे'ल कम एंड डू सम वर्क और ऐसा रिसर्च हो जाता है. तो दैट वाज ठीक है, उनको मेरे को नहीं पता था. बट अब यहाँ आके गॉट टू नो कि हाँ इट्स अ प्रोसेस. ऐसा यू लर्न फिर इवेंचुअली तुमको पता चलेगा कि अच्छा ये फिर तुम्हारा कुछ प्रॉब्लम स्टेटमेंट तुम फॉर्मुलेट करोगे कि हमको इस डोमेन में काम करना है, उसमें भी ये स्पेसिफिक प्रॉब्लम, ऐसी छोटी प्रॉब्लम उसमें भी तुम और स्पेसिफिक हो जाओगे. फिर तुम बोलोगे कि अच्छा उसमें भी हम ये चीज ऑप्टिमाइज करेंगे. फिर तुमने डिफाइन कर दिया कि हमको इसको बेटर करना है. अब तुम्हारा फिर गोल रहेगा कि अब तुम उसके बारे में पढ़ते रहोगे, तुम कुछ अप्रोचेस डेवलप करोगे. फिर तुमको ऐसा सेंस करते करते यूल जस्ट ऐसा कि एक छोटी सी चीज तुम्हें इम्प्रूव करे. एक बेसिकली रिसर्च हो गया करेक्ट. कि तुमने कुछ नया नॉलेज ऐड करा है. इट्स नॉट कि तुमने प्रीवियस चीजों को मिला के कुछ कर दिया या ऐसा, दैट इज ऑल्सो अ थिंग. बट उसमें भी तुमको पूरा लॉजिकल फ्रेमवर्क में चलना पड़ेगा कि हाँ ये क्यों वर्क कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है, ऐसा सब. तो पॉइंट ये है कि कुछ नया हो रहा है, तो कुछ नया करने के लिए यू हैव टू थिंक अलॉट और यू हैव टू रीड अलॉट. क्योंकि इतने लोग इतना सारा नया कर रहे हैं, तो हो सकता है कि तुम्हारे दिमाग में तुमको लग रहा हो कि ये नया है, पर हो सकता है नया हो ही भी, कोई और कर चुका है. हाँ, तो वैसा तो इट्स अ डूएबल प्रोसेस. बट ये है कि हमने एटलीस्ट ऐसा लगता है, आई फील कि हम इस एज में बहुत लोगों ने ऐसा कोई एक दो साल तक कोई एक प्रॉब्लम पे स्टिक नहीं करे कि हाँ हम ये कर देना है कि हम ऐसा कर देंगे. तो 2-3 साल की कंसिस्टेंट, 2-3 साल तो नहीं बोलूंगा, बट इवन 1 साल तक आई डोंट थिंक हमने कोई हार्ड प्रॉब्लम को परस्यू करा कि हाँ हमको ये करना है, तुम इंक्रीमेंटली कर. तो वो वाला प्रोसेस है, थोड़ा कंसिस्टेंसी चाहिए. काम करते रहो, काम करते रहो, काम करते रहो, हो जाएगा वो. दैट इज नॉट अ बिग प्रॉब्लम. बट हाँ ये होना चाहिए तुम्हारे पास क्वालिटी रीड करने की. और दूसरा बात ये कि थोड़ा ईगरनेस भी चाहिए कि हाँ तुमको थोड़ा सा टॉपिक से वो रहेगा, तो यू विल बी एबल टू डू इट फास्टर और इंटरेस्ट के साथ. हाँ बस एंड इतना ही. एंड एंड व्हाट अबाउट द एनवायरनमेंट? आई मीन कि कैसा लगता है कि सब लोग रिसर्च वर्क कर रहे हैं, हाउ इट्स हेल्प हाउ इट्स हेल्प टू यू कि एक सोचना, एक एक आउटलुक देना डेफिनेटली तुम ये. थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हो जाओगे इन टर्म्स ऑफ आइडिया, यू विल गेट टू नो कि हम बहुत कुछ चीजों से सीख सकते हैं. ऐसा मतलब एवरीथिंग दैट गोज अराउंड हम, तुम ऐसे हो जाओगे कि इवन फ्रॉम आई फील कि कुछ पढ़ रहे हो, इवन इफ यू आर रीडिंग सम फिलोसॉफी और ऐसा, तो वहां पे भी तुमको कुछ आइडियाज ऐसा दिखेंगे कि वो ऐसा वैसा, मतलब थोड़ा सा, क्योंकि तुम कुछ ना कुछ हर जगह अप्लाई करना चाह रहे हो. ठीक है, क्योंकि तुम एक कठिन पाथ पे निकल गए हो. इट्स वो प्री डिफाइंड नहीं है, क्योंकि तुम उसको डिफाइन कर रहे हो. ठीक है, ये मेरा प्रॉब्लम है, मैं इसको ऐसे सॉल्व करूंगा. पता चल रहा है वहां जाके स्टक हो गए तुम, अब नहीं हो पा रहा है ये, फिर तुम कुछ और चेंज करोगे, ऐसे ऐसे करके तुम फिगर आउट करके एट द एंड यू विल बी कहीं पे तो तुम पहुंचोगे, कुछ तो तुम रिजल्ट निकाल के लाओगे. एमटेक में क्या है, एवरीथिंग इज फिक्स्ड काइंड ऑफ. ये इट इज नॉट टू से कि एमटेक इज इजी है या एमएस इज इजी है, वो अलग अलग पाथ है. तो एमटेक में तुमको कोर्स वर्क बहुत है, तुमको कंपटीशन भी बहुत है और बहुत कुछ रहेगा वहां पे, अलग स्ट्रेस लेवल है. यहाँ अलग है, यहाँ सबकी अपनी पर्सनल जर्नी है, ये बैच का कॉन्सेप्ट नहीं है. हाँ, मतलब एक जैसा नहीं हो रहा है. तो मेरे फ्रेंड्स कुछ और कोर्सेस पढ़ रहे हैं, मैं कुछ और पढ़ रहा हूँ, उनका कुछ और काम चल रहा है, मेरा कुछ और काम चल रहा है, ऐसा. एमटेक में क्या, यू विल बी एज अ कम्युनिटी, तुम पूरा बैच हो ना, यू विल बी गोइंग थ्रू सेम थिंग्स साथ में, ऐसा. वो है बाकी. हाँ थोड़ा इंडिविजुअलिस्टिक भी है ये जर्नी, तुम्हारा ही है वो सब कुछ, वो प्रोजेक्ट का तुमको ही करना है. तुम ऐसा नहीं कि हाँ भाई क्या असाइनमेंट है, तो बाजू वाले के पास गए कि हाँ भाई क्या कैसे क्या करा ये वो, ऐसा. तो थोड़ा एक इंडिविजुअल जर्नी वाला भी है. सो मींस मतलब एमटेक इज नथिंग बट अ कोर्स वर्क ओनली, मतलब एक एक फिक्स्ड पाथ आपके लिए कॉलेज ने डिफाइन कर दिया है, आप कॉलेज ने उसमें. डिफाइन तुम ठीक है, तुम्हारे पास फ्लेक्सिबिलिटी है, यू कैन चूज कोर्सेज, बस बेसिकली यू आर एक्सपेक्टेड टू कंप्लीट कोर्सेज. और एमटेक के बारे में थोड़ा बहुत अच्छे से आई डोंट नो, बट हाँ इट्स अ क्लियर पाथ जिसमें तुमको दिमाग नहीं लगाना है ज्यादा, दिमाग लगाना करेक्ट. बट मेहनत बहुत है, ऐसा नहीं है कि मेहनत नहीं है, मेहनत काफी है. मेहनत तो दोनों क्योंकि में होती है. मेहनत, हाँ मेहनत तो हर जगह करनी है. यस हाँ मतलब वो ये कि हम ऐसा कोई वो नहीं कि ये कंपैरिजन हो रहा है, बस बात ये कि ये थोड़ा लोन वाला पाथ है, क्योंकि ये तुम्हारा ही है. तो तुम्हारा तुम अपने ऊपर लेके यू विल डिफाइन अ प्रॉब्लम स्टेटमेंट, यू विल वर्क ऑन इट और ऐसा, और वो उसी में सॉल्यूशन भी तुम्ही को ढूंढना है उसमें.
प्रॉब्लम्स भी तुम्ही को ढूंढना है, रेक्टिफाई भी तुम्ही को करना है, सब ऐसा तुम्हारे ऊपर है सब कुछ कि तुम कैसा काम करोगे. वहां ऐसा है कि ये है, ये पढ़ो और ये पेपर तुमको क्रैक करना है, ये असाइनमेंट तुमको देना है और तुमको एक्स वाई जेड ग्रेड पॉइंट लाना है. तो फिक्स्ड है वो, मतलब तुमको मेहनत करना है वहां जाकर ऐसा. फिर अपार्ट फ्रॉम दैट तुम अगर एमटेक में हो तो यू विल बी डूइंग सम डेवलपमेंट एंड ऑल, असाइनमेंट्स आर वेरी गुड हियर. ठीक है, इफ यू डू एनी कोर्स तो असाइनमेंट से तुम्हारा ऐसा लेवल अप हो जाएगा सीधे अंडरस्टैंडिंग का. मैं तो ये सजेस्ट करूंगा अगर कोई बीटेक वाला भी देख रहा हो और तुमको ऐसा इंटरेस्ट हो ना, तो कोई ऐसे ट्रिपल आईटी वाले या कोई भी अच्छे इंस्टीट्यूट के कोर्सेज यू शुड फाइंड एंड डू देयर असाइनमेंट्स, दे आर वेरी गुड. तो दैट इज अ थिंग कि तुमको एम्प्लीमेंटेशन में काफी कुछ हेल्प मिलेगा ऐसा करना होता असाइनमेंट पर. हाँ, क्योंकि गिटहब पे पीपल डू अपलोड. राइट राइट राइट, ऑल आर ओपन सोर्स ओनली, राइट? या यू कैन सी एंड ऑल. So we can say that the MS is a kind of own time investment. मतलब हम खुद पे time invest कर रहे हैं. अगर हम MS कर रहे हैं तो हम एक खुद का path define कर रहे हैं, खुद सोच रहे हैं. खुद के बारे में वो, मतलब you should be able to take decisions for yourself कि कैसे काम करना है, क्या करूँगा क्या नहीं करूँगा ऐसा. और M.Tech में वैसा है कि एक strict path है, यहाँ से तुम जाओगे you'll ऐसा crack कर दोगे placements. ठीक है, yes yes yes. और एमएस में बहुत डोमेन्स है, तो यहाँ पे कॉग्निटिव साइंस में काम हो रहा है. ठीक है, यहाँ पे कंप्यूटर विजन में काम हो रहा है, या मशीन ट्रांसलेशन और थ्योरी में भी काम हो रहा है, कोई मैथ्स में कर रहा है, कोई सिस्टम्स में कर रहा है. तो डोमेन्स भी बहुत सारी है. इफ यू विजिट ट्रिपल आई टी वेबसाइट तो वो पता चलेगा कि इतनी लैब्स है, इतने प्रोफेसर है, मतलब बहुत वाइड रेंज में काम चल रहा है. तो ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसा एक जैसा कुछ होता है, सब अलग अलग कर रहे हैं. रोबोटिक्स है यहाँ की काफी फेमस लैब है, और इलेक्ट्रॉनिक्स में पीपल आर डूइंग सम समथिंग्स. तो बहुत वाइड है वो रिसर्च का स्कोप इन दैट टर्म्स. अच्छा, लास्ट क्वेश्चन अबाउट एमएस, कि लोग सोचते हैं एमटेक 2 साल के ही है, 2 साल में बस हो जाएगा काम और फिर हमारी जॉब लग जाएगी. और लेकिन लोग सोचते हैं कि एमएस इज अ वेरी लॉन्ग जर्नी, 3 साल तक पढ़ना पड़ेगा, देन जॉब लगेगी. सो व्हाट काइंड ऑफ लाइक, हाँ थोड़ा सा वही वाली बात है कि अगर तुमको एक्सप्लोर करना है, कुछ लोगों जैसे मैं पर्सनली मेरा जैसे मैं, कि मेरे को रिसर्च जानना था कैसा होता है. तो ये सब है. ठीक है, अगर सिर्फ सोल गोल है मास्टर का कि आई वॉन्ट टू गेट ऐसा फूड वाला प्लेसमेंट, तो देन इट्स नॉट अ गुड चॉइस दैट यू शुड गो फॉर एमएस. ओके, हाँ. और अगर ऐसा है कि हाँ ठीक है एक्सप्लोर करना है नई चीजें, या कुछ डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स पे वर्क करना है, और या इफ यू नो समथिंग और ऐसा, तो देन एमएस इज अ गुड चॉइस अगर तुम्हारा पहले से कुछ है तो दिमाग में. और अगर नहीं भी है तो लाइक एनवायरमेंट आपको प्रोवाइड करता है, एनवायरमेंट आपको पुश करेगा कि आप इस पे वर्क करो या इस पे लाइक यू शुड हैव क्लैरिटी. मगर तुम्हारे ऑप्शंस है कई सारे, जैसे तुम आओगे तो फॉर लाइक विद इन फर्स्ट सेमेस्टर यू आर एक्सपेक्टेड टू एक्सप्लोर थोड़ा बहुत, तो उसमें तुम एक्सप्लोर कर लो कि कहां पे क्या-क्या काम हो रहा है एंड ऑल. उसके बाद फर्स्ट मंथ नहीं सॉरी फर्स्ट सेमेस्टर में ये कि एक्सप्लोर कर लो ये वो. आफ्टर दैट यू आर एक्सपेक्टेड टू जॉइन अंडर अ प्रोफ, तो देन विल से कि हम क्या काम कर सकते हैं, यू विल डिस्कस आइदर उनके पास कोई एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट होगा तो उसमें तुम कंट्रीब्यूट करोगे, या अगर वैसा नहीं है तो नई प्रॉब्लम करेंगे, ऐसा कुछ करके चलता है. तो वो सब है, ऐसे यू विल हैव इनफ टाइम टू लर्न ऐसा. राइट, तो उसकी दिक्कत नहीं है. बट हाँ, अगर तुम्हारा को नहीं तुमको नहीं आता उतना ज्यादा अभी, तो इट विल टेक टाइम टू लर्न, लर्निंग फेज बड़ा हो जाएगा. अगर तुमको बहुत पहले से उस डोमेन में नॉलेज है तो तुम एमएस 1.5 इयर्स में भी करके निकल सकते हो. ओह, ऐसा 1.5 इयर में काम हो जाएगा, क्योंकि बात ये है ना कि तुमको पहले से आता है. अच्छा, तुम प्रोफिशिएंट थे. हाँ. और यहाँ तुमको कोर्स वर्क करना है, उसके बाद रिसर्च करना है, तो पैरेलली हो जाएगा वो फिर अपने टाइम में. और वैसे भी अगर आपको नॉलेज है ना तो यू आर बियॉन्ड दैट प्लेसमेंट एरा, मतलब आप वो फिर वो प्लेसमेंट के लिए बने ही नहीं हो, आप यू आर मेड फॉर समथिंग एल्स, समथिंग फॉर अ ग्रेट वर्क. राइट, अगर आप कुछ अच्छा कर लेते हैं तो. यहाँ पे काफी डाइवर्स सेट ऑफ पीपल है, मतलब लोगों का बैकग्राउंड है, कुछ लोग जॉब से भी आए हैं. अच्छा. तो ऐसा नहीं है कि फ्रेशर्स नहीं है सब. ठीक है, मतलब लोग कुछ एक्सपीरियंस के बाद भी आए, दो दो तीन तीन साल के बाद, अच्छी बड़ी बड़ी प्रोडक्ट वाली कंपनी से भी आए, प्रोडक्ट बेस से भी, यहाँ से वहां से. तो उनके पास चॉइस है, उनके पास क्लैरिटी है, हमको कुछ करना है. ठीक है, क्योंकि उनके पास
दे आर अर्निंग गुड, ठीक है, उसको छोड़ के आने दिमाग में उनको है कि हाँ ये करना है वो करना है ऐसा, और स्किल भी है, वर्क एथिक भी आ जाता है, बहुत कुछ डेवलप होता है साथ में ऐसा. नाइस. सो आई थिंक दिस इज ऑल अबाउट द एमएस. आई थिंक ये हमारा एक डिस्कशन हुआ कि व्हाई एनीवन शुड कंसीडर द एमएस प्रोग्राम रादर देन द एमटेक वन. सो लेट्स मूव टू द ट्रिपल आईटी हैदराबाद पीजीडब्ल्यूई एग्जाम, बिकॉज ट्रिपल आईटी में एंटर करने का जो रास्ता है वो पीजीडब्ल्यूई है. आप वैसे एंटर नहीं कर सकते. और लेट मी टेल यू, भूपेंद्र स्कोर्ड ऑल इंडिया रैंक 703. दैट इज वेरी गुड एक्चुअली. स्टिल ही कंटिन्यू हिज प्रिपरेशन जर्नी एंड ऑल्सो अटेम्प्ट पीजीडब्ल्यूई एग्जामिनेशन. सो डेफिनेटली क्लियर किया है तो ही ऑल्सो हैव वेरी गुड आइडिया कि हाउ टू प्रिपेयर दैट एंड वट काइंड ऑफ लाइक मटीरियल वी शुड फोकस मोर फॉर द पीजीडब्ल्यूई, क्योंकि हर एक एग्जाम का अपना अपना एक मोटिव होता है, हर एक एग्जाम का अपना अपना एक क्राइटेरिया होता है कि आपको इसमें अच्छा होना पड़ेगा, देन ओनली यू कैन क्वालिफाई दैट एग्जामिनेशन. सो आई रियली वॉन्ट टू स्टार्ट विद द फॉर्म फिलिंग कि जब आपने फॉर्म फिल किया था, सो यू हैव चूज एमएस और एमटेक, डेफिनेटली एमएस. हाँ, सो यू कैन चूज ओनली एमएस या एमटेक, वन ओनली, वन ओनली. हाँ, यू कांट फिल फॉर्म फॉर बोथ. फाइन, तो आइदर यू विल चूज एमटेक और यू विल चूज एमएस. ओके. सो एंड जब फॉर्म फिल करते हैं तो एक गेट स्कोर का भी ऑप्शन होता है, सो इज इट रियली मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस फॉर प्रोसेस? वी डोंट नो एक्चुअली प्रोसेस, व्हाट दे हाउ दे शॉर्टलिस्ट एंड ऑल, इसकी क्लैरिटी नहीं है हमको. इंस्टीट्यूट में आने के बाद भी नहीं है, तो इंस्टीट्यूट में आने के पहले भी नहीं पता होता. हाँ, क्योंकि व्हेन आई वाज लुकिंग इट अप तो कुछ ऐसा मिलता नहीं था कॉन्क्रीट. यू वोंट इवन गेट योर स्कोर्स, यू वोंट गेट अ मेरिट लिस्ट. तो वो सीक्रेटिव चल रहा है. सीक्रेटिव इन द सेंस ठीक है, वो डिस्क्लोज नहीं कर रहे. कुछ तो पैरामीटर्स है बट पता नहीं. बट हाँ, बात यह की उससे लेना देना हमको है नहीं. Your point should be prepare अच्छे से करना है. Prepare. जो भी है. Fine. So फिर preparation phase में ही चलते हैं. So like what kind of preparation anyone should like do for the PGEE examination? मतलब किस चीज पे ज़्यादा focus करना चाहिए for this examination? ठीक है, मैं एक comment, मेरे जो rank group में मैं बोलूँगा कि 400 से लेके 1200 पीजीडब्ल्यूई में यही है ना पैटर्न की पहले एप्टीट्यूड उसके बाद टेक्निकल. तो एप्टीट्यूड करो प्रैक्टिस जितना हो सक रहा है ताकि वो तुम्हारा स्पीड रिफाइन हो जाए, ठीक है, और एक्यूरेसी पे भी फोकस करो कि वैसा करके तो तुमको मेंटेन करना. बेसिकली वही है कि क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस वोंट बी वेरी हार्ड. ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा कि तुमको दे दिया और ये तो हमसे बनेगा ही नहीं, अब तुम दो घंटे भी दे दे, तीन घंटे भी दे दे तो भी नहीं कर पाएंगे. मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा. और वो नहीं भी बन रहा है तो इसलिए नहीं बन रहा है क्योंकि तुमको कॉन्सेप्ट नहीं पता है. अगर तुमको कॉन्सेप्ट पता होता तो तुम ऐसा कर देते. ऐसा नहीं है कि उसमें कुछ बहुत ट्रेमेंडस ब्रेन एफर्ट डाल के तुमने कुछ सोच के ऐसा करा. तो बेसिकली पॉइंट ये है कि ऑप्टिमाइज हमको टाइम पे करना है. क्योंकि एप्टीट्यूड तो एप्टीट्यूड है ना. तो तुमको अगर कोई क्वेश्चन आता है पर भी तुमको देख के लग रहा है उसमें टाइम ज्यादा लगेगा तो वहां पे तुमको कॉन्शियसली ये चॉइस बोलने की नहीं अभी नहीं करूंगा मैं, आई विल सी दिस क्वेश्चन एट द लास्ट, मैं सेकंड बार में या दूसरे बार में तीसरे बार में कभी भी देखूंगा. ये एक बात है. फिर दूसरी बात है कि थ्योरी हो सकता है कुछ चीजें अनपॉलिश्ड हो या ऐसा. तो जैसे कंपाइलर और टीओसी आई गेस इसमें नहीं होता. उसमें तुम ज्यादा मेहनत करो कि पढ़ो पढ़ो पढ़ो. जो चीजें नहीं आती है या जो चीजें यू फील वीक वो सब करो. पेपर का पैटर्न आई गेस ऐसा कुछ वो नहीं रहता. डेटा स्ट्रक्चर अच्छे से करना क्योंकि डेटा स्ट्रक्चर एक पर्सनल मतलब एक ही बार का यानी टोटल हो गया बट स्टिल डेटा स्ट्रक्चर पे थोड़ा फोकस रहता है. ओके. और ओएस पे भी मतलब ओएस डीबीएमएस सीएसओ दिस आर द सब्जेक्ट्स दैट यू शुड फोकस ऑन. ओके.
एंड वॉट अबाउट द नॉन टेक्निकल पार्ट के, मतलब आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे नॉन टेक्निकल पार्ट में, टेक्निकल एप्टीट्यूड, लॉजिकल, लाइक रीजनिंग? मैं तो बोलूंगा, अगर इफ यू आप पता नहीं आई गेस कितना टाइम है पीजीडब्ल्यू में, बट अगर ऐसा तुम्हारे पास टाइम है तो यू शुड प्रैक्टिस है, तो तुम गेट के लिए भी कर ही रहोगे, तो आई थिंक इट्स बेटर कि तुम थोड़ा करते रहो दिन में, जब भी टाइम मिल रहा है 30-40 क्वेश्चन कर लिए इधर उधर जाते आते, ऐसा तो कंसिस्टेंट, ऐसा नहीं हो जाएगा कुछ क्वेश्चन में सरप्राइज एलिमेंट ही हो जाए एकदम, तुमको ये तो देखा ही नहीं मैंने ऐसा कुछ, और मतलब वो है कि तुम उससे घबरा नहीं जाओ, वहां पे जाके वो बन जाता, पर तुमको ऐसा पढ़ के ऐसा लग गया कि टाइम लगेगा, तो मिस जजमेंट नहीं होना चाहिए कोई क्वेश्चन में, तो बस वो वाली बात है, करते रहोगे तो बेसिकली प्रैक्टिस इट्स अ की पॉइंट ओनली, प्रैक्टिस इज अ की पॉइंट. एंड वॉट अबाउट द टाइम मैनेजमेंट, के हाउ यू मैनेज योर टाइम, क्योंकि इन लाइक इन 2021 या इन एग्जाम, बिकॉज इट इज अ 3 आवर्स एग्जाम, 90 मिनट डेडिकेटेड फॉर एप्टीट्यूड पार्ट एंड 90 मिनट डेडिकेटेड फॉर द टेक्निकल पार्ट. एंड पीजीडब्ल्यू का तो आई डोंट इवन रिमेंबर, आई कैन टेल अबाउट गेट, क्योंकि पीजीडब्ल्यू में क्या हुआ था, मैं रात भर सोया ही नहीं था और मैं रेड बुल पी के चला गया था, तो वो मतलब 24 आवर्स बिल्कुल सोया ही नहीं, ऐसे ही बिना नींद के पेपर दे दिया था. बट हाँ, गेट का मेरे टाइम थोड़ा मतलब आई फेल्ट कि मेरा पेपर टफ था, तो मेरा पेपर हो चुका था, मेरे पास टाइम भी बचा था, पर मेरे से कुछ नहीं हो रहा था, मैं वो स्टेट में था कि कुछ क्वेश्चंस थे जो बहुत टिपिकल थे, कुछ क्वेश्चंस मेरे को ऐसा लगा या मेरे को कॉन्सेप्ट उतना क्लैरिटी नहीं थी, तो मेरे पास तो टाइम बच गया था, तो टाइम मैनेजमेंट पता नहीं, बट जनरल पॉइंट यही है कि जो जल्दी हो रहा है उसको जल्दी करो, या तो अगर तुम्हारा थोड़ा ऐसा है कि तुम शुरू में फोकस ज्यादा कर देते हो तो ज्यादा मार्क्स वाले क्वेश्चन पहले कर लो, ओके है ना, तो उससे क्या होगा कि तुम ज्यादा टाइम ज्यादा मार्क्स वाले क्वेश्चन को दे रहे हो चलता है, कम कम मार्क्स वाले में अगर तुमको ज्यादा टाइम दे रहे हो तो दैट्स नॉट गुड. कभी कभी होता है ना, विल स्टार्ट डूइंग पेपर, तो हमारा पेस बनने में थोड़ा टाइम लगता है, हम 4-5 क्वेश्चन के बाद पेस बना हमारा, तो वो उसको तुम ऐसे करके टैकल कर सकते हो कि पहले हम हार्ड ही क्वेश्चन उठा लेते हैं, बन जाएंगे हमसे, बट वी नो कि उसमें टाइम लगेगा उस टाइप के. या फिर कुछ लोगों का रहता है कि भाई शुरू में हमको आसान ही करना है क्योंकि कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और थोड़ा सा एग्जाम टाइम में रहता है कि अजम्पशंस छोड़ दो, क्या होता है कि हम बहुत पेपर देते हैं, मैंने बहुत पेपर दिए, हर कोई देता है, दिल गिव सो मेनी टेस्ट सीरीज, तो उससे एक एक्सपेक्टेशन हो जाता है कि हाँ अगर शुरू के इतने क्वेश्चन बन गए, मतलब तुम्हारे दिमाग में एक प्री डिफाइंड नोशन बन जाता है कि हाँ हाँ इतना मिनट हो जाना चाहिए, इतने टाइम में इतने क्वेश्चन हो जाना चाहिए, तुम एसोसिएट कर लेते हो, देन इज गुड, ठीक है मेरा स्कोर 70 आया है, मेरा स्कोर 80 आ रहा है, इस टाइप से मैं पेपर दे रहा हूँ, तो यू विल स्टार्ट गेटिंग द फील कि नहीं नहीं ये पेपर में अभी नहीं आएगा अब इतना, क्यों, क्योंकि तुमको पता चलने लग गया कि उतने क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, तो वो सब अजम्पशन तुमको वहां जाके छोड़ देना है, क्योंकि अगर तुमसे नहीं बन रहा तो सबसे नहीं बन रहा, सबसे नहीं बनेगा, करेक्ट, तो वो वाली बात है, उस सेंस में तुमको थोड़ा रिलैक्स रहना है, नहीं बन रहा है आगे बढ़ो अगला देखेंगे, शुरू के 10 क्वेश्चन भी नहीं बने तो यू शुड नॉट लूज होप, बाकी के जो 50-60 बचे वो बना दूंगा मैं, थिंकिंग ये कि अभी और क्वेश्चन बचे हैं मैं वो करूंगा, होता क्या कि अगर शुरू के 3-4 क्वेश्चन बहुत टफ आ गए तो कुछ लोगों के साथ होता है कि यू विल ब्रेक डाउन, बहुत लोगों के साथ होता है ये सब, लाइक मोटिवेशन बहुत जल्दी लूज होने लगता है हमारा जब कभी हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, तो कॉन्फिडेंस लूज हो जाए तो वो नहीं होना चाहिए, उससे क्या होगा कि और परफॉर्मेंस डिग्रेड हो जाएगा, राइट, तो चिल रहो आराम से, तो हो जाएगा पेपर, इट्स नॉट वेरी टफ, इट्स ऑल अबाउट कि तुम ज्यादा से ज्यादा जो भी तुमको आता है उसको अच्छे से कैसे करो वहां पे जाके, राइट राइट. एंड the like next is the very important phase, what I can say that is nothing but a interview phase, is extremely important one, you can't skip at all if you really want to pursue MS in most top IITs also, you have to face the interview phase at any cost. So in the triple IIT Hyderabad also we have a interview like phase, what I can say that is a last phase. सबसे पहले रिज्यूमे से शुरू करूंगी, लाइक आपने अपलोड किया था, हैव यू अपलोडेड द रिज्यूमे ड्यूरिंग द, यू आर एक्सपेक्टेड टू अपलोड, बट आई वोंट से इट वाज अ गुड रिज्यूमे, बट दे विल डेफिनेटली रीड इट, क्योंकि यू हैव टू शो कि it should highlight some kind of interest, ठीक है, try to talk with others जो which are already there, या कोई ऐसे, you will find a lot of resources कि कैसे लिखते हैं करके, तो go through those resources, थोड़ा सा पढ़ो, थोड़ा सा अपने interest को highlight करो वहाँ पे, और ऐसा लिखो कि मतलब हमको keen interest है या ऐसा है, तो
कि दे लो कि हाँ मतलब मेरे को नॉलेज है और मेरे को इंटरेस्ट है रिसर्च में. इफ यू आर इफ यू डोंट हैव एनी बैकग्राउंड, अगर है तो बेस्ट है. अगर तुम कोई रिसर्च पेपर पढ़ रहे हो या तुमने कोई रिसर्च प्रेजेंटेशंस करी है, कुछ तुम्हारा है इन्वॉल्वमेंट दैट यू कैन शो देयर. और अगर वैसा नहीं है, बिल्कुल हम रिसर्च से ज्यादा एक्सपोजर नहीं है, तो हाँ हमने ये सब अच्छे से पढ़ा है, हमको ये कॉन्सेप्ट ऐसा है और इसमें हम काम करना चाहते हैं डोमेन में. और क्या बोलते हैं कि मेक देम फील कि यू आर इंटरेस्टेड इन रिसर्च, राइट राइट तो व्हेन आई रीड इट तो आई शुड बी लाइक कि हाँ दिस गाय इज इंटरेस्टेड, तो वी शुड थिंक अबाउट हिम, ऐसा करके. इट शुड नॉट फील लाइक कि ये तो ऐसे ही भर दिया है करके, भरना था हाँ फॉर्मेलिटी कर दिया करके, थोड़ा हाँ सा वो उसमें फील होना चाहिए वैसा है. हाँ और तो ठीक है, ये मीन्स अच्छा मस्ट था. इज की पॉइंट इज दैट कि अगर आपने रिसर्च एमएस के लिए भरा है तो एटलीस्ट यू शुड हैव अ उसमें रिसर्च एक रिफ्लेक्ट पॉइंट होना रिसर्च चाहिए, रिफ्लेक्ट होना चाहिए एटलीस्ट रिफ्लेक्ट आप. होना चाहिए कि यू वांट टू डू इट. हाँ, और एटलीस्ट योर आपने इंटेंट दो इज तीन रिसर्च. एटलीस्ट आर्टिकल्स तो पढ़े ही हो एटलीस्ट एटलीस्ट मतलब यू नहीं, नो. पढ़ा हो उससे मतलब नहीं, बात ये है कि यू शुड बी कीन अबाउट इट. मतलब हमको काम करना है, हमको रिसर्च अच्छी लगती है, ऐसा पढ़ के लगना चाहिए समहाउ. दे शुड फील दैट कि हाँ दिस इज द गाय जो. और ये है ना थोड़ा एनिक्डोटल है, बिकॉज इवन वी डोंट नो कि वो कैसे जज कर रहे हैं, राइट राइट ऐसा हम अज्यूम कर रहे हैं कि ऐसा कुछ कर रहे होंगे. तो राइट सो फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स आई रियली वांट टू नो व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस IIIT हैदराबाद पैनल एक्सपेक्टिंग फ्रॉम एनी कैंडिडेट लाइक व्हाट काइंड ऑफ नॉलेज दे आर एक्सपेक्टिंग सो व्हाट व्हाट काइंड ऑफ एक्सपीरियंस यू हैव ड्यूरिंग द इंटरव्यू. अच्छा, फॉर मी क्योंकि मेरा ऐसा रिसर्च एक्सपोजर कुछ ज्यादा था नहीं, तो मेरे को एमएल में काम करना है एंड ऑल. आई डोंट एग्जैक्टली रिमेम्बर व्हाट आई रोट, बट ओके हाँ मोस्टली कि एमएल एआई में आई वांट टू गो. फाइन तो फॉर दैट अब ये था नहीं कि आई स्टार्ट डूइंग एमएल एंड ऑल, तो मैंने क्या करा कि मैथमेटिकल उसके बेसिस उठाए कि प्रोबेबिलिटी लीनियर अलजेब्रा. तो आई वाज ओके गोइंग थ्रू लेक्चर्स, गिलबर्ट स्ट्रैंग के लेक्चर्स. प्रोबेबिलिटी में स्टैट 110 करके एक है, मैं उसका नाम भूल गया, ही इज वेरी ग्रेट, हार्वर्ड का है आई गेस, हार्वर्ड का स्टैनफोर्ड का है, हाँ ठीक है किसी का तो है. स्टैट 110 इफ यू राइट ओके तो आ जाएगा यूट्यूब पे, एंड इवन गूगल भी करोगे तो स्टैट 110 इज गुड. तो वो कोर्स, तो वहां से यू विल गेट अ डीपर अंडरस्टैंडिंग और सब्जेक्ट के लिए. इट्स नॉट की प्रोबेबिलिटी वो फेवरेबल आउटकम डिवाइडेड बाय वो और ऐसा सब. तो थोड़ा यू शुड हैव अ फील फॉर द सब्जेक्ट, इट्स नॉट अबाउट फॉर्मूला. अगर बेस थ्योरम है तो बेस थ्योरम कैसे आई, क्या यूज हो रहा, कैसे आई नहीं, बट यू शुड हैव अ फील फॉर इट कि हाँ, दिस इज हाउ इट्स वर्किंग एंड दैट इज वाई इट्स करेक्ट. तो तुमको थोड़ा सा फील रहेगा सब्जेक्ट का, तो यू विल बी मोर कंफर्टेबल. अगर तुमको कोई डिक करता है, अच्छा बेस थ्योरम लगाओ, अगर मैंने ऐसा रैंडमली क्वेश्चन फेंक दिया, मोस्ट प्रोबेबली यू विल डू इट क्योंकि यू नो द फॉर्मूला. बट वो फॉर्मूला कैसे हुआ या उसका फील क्या है, एग्जैक्ट इंट्यूशन क्या है, वो यू डेरिवेशन काइंड ऑफ डेरिवेशन थिंग. नहीं, तुमको एक इंट्यूटिव अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए व्हाट एवर यू आर रीडिंग. या हमने ऐसा करा ही तो क्यों करा, अगर तुम ओएस पढ़ रहे हो, तुम सिस्टम्स वाली चीज भी पढ़ रहे हो, तो अगर ये टेक्नोलॉजी डेवलप हुई तो पहले में क्या दिक्कत आ गई थी इसे राइट जो ये डेवलप करना पड़ी. इट्स राइट नॉट ऑलवेज अबाउट न्यूमेरिकल्स, यू शुड अंडरस्टैंड व्हाई दैट आइडिया केम अप और उसने क्या चीजें सॉल्व कर दी. हो सकता है उसकी वजह से कुछ न्यू सेट ऑफ प्रॉब्लम इंट्रोड्यूस हो गए, तो दिस आर द थिंग्स दैट वुड दे विल इजीली कैच इन द इंटरव्यू. अगर तुम ऐसा न्यूमेरिकल, क्योंकि न्यूमेरिकल्स से कुछ होगा नहीं, न्यूमेरिकल दे विल गिव इफ यू से कि हमको मैथ आता है ऑल, दे विल गिव, बट उसको दे विल स्टार्ट ट्विस्टिंग इट. अच्छा ऐसा हो गया तो, अगर वैसा हो गया तो उस पॉइंट पे यू शुड नो कि अच्छा ऐसा हो गया तो ऐसा हो जाएगा, राइट अगर ये कंडीशन तुम ऐसे चेंज करोगे तो इसका इम्पैक्ट ये है. तो ट्राई टू हैव अ डीपर अंडरस्टैंडिंग जो भी तुम प्रिपेयर करके जाने वाले इंटरव्यू के लिए बेसिकली. हाँ और दूसरी बात ये कि गेट और फ्लो पे यू विल गेट इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस, वहां पे पढ़ के यू कैन गेट एन आइडिया कि हाउ इंटरव्यू गोस. दे आर वेरी गुड, सम ऑफ देम आर टफ इंटरव्यू, सम ऑफ देम आर इजियर, तो वैसा सब रहेगा. वो तो डिपेंड करता है कि व्हाट पैनल यू गेट एंड व्हाट टॉपिक यू चूज, बट ऐसा कोई मेरा, हाँ ठीक है, ऐसा कोई पर्टिकुलर रिकमेंडेशन नहीं. व्हाट एवर यू फील कंफर्टेबल इन इट, उसको अच्छे से पढ़ो और अच्छे से ही पढ़ो. मतलब यू शुड हैव अंडरस्टैंडिंग, क्लैरिटी होना चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट ही रहेंगे. दे डोंट आस्क तुमसे ऐसा कोई बहुत एक्सपेक्टेशन ये नहीं है कि तुम एकदम ओएस है तो तुमसे कुछ ऐसा बहुत ही बोर्ड पूछ लेंगे, पर अगर वो गेट स्टफ ही पूछेंगे, गेट वाला और ये सब, बट उसमें यू शुड हैव क्लैरिटी कि हाँ ये ऐसा होता है, ये ऐसा इसलिए होता है, वो ऐसा इसलिए होता है, इसको करने से ऐसा होगा. दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस
यू शुड बी एबल टू आंसर, तो उससे कॉन्वर्सेशन में दे विल इजीली अंडरस्टैंड कि हाँ ठीक है, ही नोज ही कैन वर्क ऐसा. ओके, सो इट मींस उन्होंने स्टार्ट करने से पहले आपसे एक प्रायोरिटी लिस्ट पूछा होगा. हाँ, दे आस्क यू कि क्या सब्जेक्ट्स यू हैव प्रिपेयर्ड एंड ऑल. तो इफ यू रीड एनी इंटरव्यूज मोस्ट ऑफ द टाइम इट्स लाइक दैट ओनली, बट एटलीस्ट मेरे केस में तो ऐसा हुआ था. यू कैन गो थ्रू गेट और फ्लो, तो वहां पे इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस है, तो वहां से आइडिया और लग जाएगा. बट हाँ, मोस्टली सबके साथ ऐसे ही हुआ है. और तुम उससे अपने स्टेटमेंट ऑफ पर्पस जो है उसमें जो भी लिखोगे कि हाँ ये सब करा है, तो वो दे ऑल्सो आस्क अबाउट दैट ऑल्सो कि इसमें क्या हुआ है. वैसा ही रहता है, इट्स इजी इफ यू नो इट वेल. स्टेटमेंट ऑफ पर्पस मींस दे गिव यू फॉर्म, वो रिज्यूमे ही है जो. अच्छा, ओके ओके, फाइन फाइन. हां, कि क्यों करना चाह रहे हो रिसर्च, ऐसा एसओपी एसओपी करके बोलते हैं. एसओपी, राइट राइट. सो लाइक अकॉर्डिंग टू यू, किसी कैंडिडेट को कितने सब्जेक्ट तक चूज करना? दो या तीन इज फाइन. दो तो आई थिंक इट शुड बी देयर, तीन यू कैन डू आई थिंक. ओके fine. So, क्योंकि थोड़ा वैरायटी रखना पड़ेगा ना. हो सकता है कि उस सब्जेक्ट तुमने ऐसा छोटा सा कोई उठा लिया या उसमें कुछ उनको हो सकता है कि वो पैनल का इंटरेस्ट नहीं हो उस सब्जेक्ट में. हो सकता है वो कुछ और उनका डोमेन हो, right. कि अंडरस्टैंडिंग उसमें बहुत ज्यादा हो, तो बेसिकली वो तुमको टिक करना चाह रहे हैं उस पॉइंट पे. तो वो बोलेंगे नहीं, फिर दूसरा सब्जेक्ट बताओ हमको, हमको इस पे नहीं पूछ रहा. ठीक है, उसमें बेसिक क्वेश्चन दे लास्ट, बट उनको कोई और चीज पे टेस्ट करना है तुमको, तो बोलेंगे दूसरा सब्जेक्ट. तो फिर दूसरा सब्जेक्ट, हाँ ये भी आता है उसको, तो ये पूछ लो. तो एटलीस्ट दो तो करी, एटलीस्ट मतलब मिनिमम दो बोलूंगा, तीन यू कैन. ठीक है, एनीवेज यू आर प्रिपेयरिंग ना पीजीडब्ल्यू लिख ले, तो उतना बेसिकल नॉलेज तो रहेगा ही, बट दो सब्जेक्ट तो अच्छे से करना है एकदम. वो तुम्हारी चॉइस है फिर. So what I conclude from your experience that के अगर आपने कोई ML या ऐसा domain choose किया है, या if you thought about that as well, तो आपका एक math side बहुत strong होना चाहिए. ML is math only. Yeah. तो math में तुमको थोड़ा सा होना चाहिए. हाँ. Especially probability, statistics, these are the soul or evidence. हाँ. You'll understand things more, or it would be easier to get into theory. Practical is another game. But और तो ऐसा कुछ नहीं है. But हाँ, थोड़ा maths का तरफ तुम्हारा होना चाहिए, क्यों? Don't think of MLS कि maths के बिना ML होता है, ऐसा कुछ नहीं है. It's not about libraries. तो anyways you will be a research student, तो you are expected to do math and all. ठीक है, तो math is a good subject. Linear algebra probably तो मैं तो सबको recommend कर दूँगा. Linear algebra probably तो कर ही लेना चाहिए एक बार अच्छे से. अगर you are coming here for ML, even if you are coming here for robotics and all, कुछ भी करोगे तुम linear algebra probability तो लगना ही है. Probability, हाँ probability भी लगी जाता है. Correct है, correct है. It's kind of a implicit. हाँ, even if you are doing cock science, उसमें भी statistics और वो सब रहेगा. Human behavior की studies कर रहे हो तुम. Right. और ये सब में, तो even in that, statistics is needed. How will you comment on the population? Because you just have a sample. You'll create inferences out of it and make inferences for the whole population. तो ये सब stats का part है. Right. तो linear algebra तो नहीं है, उसमें probability ज़्यादा है. But still, हाँ, stats और ये सब basically वही सब चीज़ें. And the one very important question that I missed is that के IIIT that PGEE examination के result आने के बाद we are selected or not, definitely that will decide ke interview mein jana hai ya nahi jana hai. To kitna time mil jata hai preparation ke liye? That I don't remember, but it would be enough. You'll be able to prepare. But you'll be able to prepare. Thoda chill will kar lo exam dene ke baad. But uske baad get back on the track. Ab hamara hai na, it was not normal situation, right? It was COVID, to humko thoda extended time mila hoga har jagah. Okay, got it, yes. So, hamara time frame might not replicate to the other guys. That's the point. This is all about the interview session and how to prepare, what to prepare. I think we have covered all the sides of this. If you have any doubt, you can just comment this thing, comment your question. Definitely Bhumendra will give you a reply or a suggestion, like
बिकॉज ही इज ऑलरेडी इन ट्रिपल आई टी हैदराबाद, सो ही नोज के प्रोफेसर वॉट द प्रोफेसर वॉन्ट्स एंड प्रोफेसर की क्या एक आउटलुक होता है, वॉट द प्रोफेसर वॉन्ट फ्रॉम द कैंडिडेट. तो ही हैज़ अ डिफरेंट आउटलुक फ्रॉम द फ्रेशर कैंडिडेट डेफिनेटली. सो ही विल डेफिनेटली रिप्लाई यू इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन कमेंट दिस. एंड द लास्ट वन आई रियली वॉन्ट अ सजेशन कि आप क्या टिप्स देना चाहेंगे दोज हु आर प्रिपेयरिंग राइट नाउ फॉर द पी जी डबल ई एग्जामिनेशन, कि इस चीज को इस फोकस ज्यादा करना चाहिए, ऐसा माइंडसेट होना चाहिए, डोंट बी काइंड ऑफ हरी और लाइक दैट. हरी तो तुमको थोड़ा करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा है और कंपैरेटिवली इजी है, तो बट उसकी वजह से एक्यूरेसी तुम्हारी इफेक्ट नहीं होना चाहिए. तो जो सही कर सकते हो वो सही करो और प्रैक्टिस ही है इस पॉइंट पे. अगर आई थिंक अराउंड अ मंथ इज ओनली लेफ्ट आई थिंक, या जहां रिसेंटली आई डोंट नो द डेट एग्जैक्टली, इट्स अप्रैल, इट्स इन अप्रैल. हाँ, तो अब अगर इफ यू आर प्रिपेयर्ड एंड ऑब्वियसली अगर तुमने गेट में इफ यू स्कोर्ड वेल तो यू आर प्रिपेयर्ड. नाउ इट्स जस्ट टाइम टू रिफाइन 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 रिफाइन. पेपर दो एनालाइज करो, पेपर दो एनालाइज दो पेपर करो, वही वाली बात है. मतलब वो लूप है बस, तुमको करते जाना. और कोई टॉपिक्स अगर तुमको ऐसा लग रहे हैं कि रिफाइन करना है, कुछ चीजें याद नहीं है, छोटी छोटी फैक्चुअल क्वेश्चन ही आएंगे, ऐसा होता है कि नहीं, वैसा होता है कि नहीं, काइंड ऑफ थिंग्स, तो बस तुम उसको रिफाइन करते रहो, अपना सिस्टम अपडेटेड रखो, वहां जाके तुम अच्छे से परफॉर्म कर पाओ. और बस ये डोंट गेट टेंस्ड, पेपर वुड बी इजीयर कंपेयर टू गेट. तुमको बस ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने का ट्राई करना अच्छे से, बस वो प्रिपरेशन ही है, बस ग्राइंड है, सब एक महीने का ग्राइंड है. करेक्ट. सो दिस इज ऑल अबाउट द डिस्कशन ऑफ एमएस पीजीडब्ल्यूई एंड इंटरव्यू. Definitely, like again, I'm repeating, if you have any doubt, comment this and definitely Bhumen will give you a reply. So thank you for sharing your experience regarding everything. Thank you very much.